दुनिया की सबसे आलसी पक्षी जो कभी अपना घर नहीं बनाना चाहती, यहाँ तक कि दूसरे पक्षियों से चोंच लड़ाने के बाद जब अंडे देने का टाइम आता है तब भी अपना घोंसला नहीं बनाती। जी हाँ, सही पकड़े, वो है अपनी कोकिला ताई, मतलब कोयल। कोयल ही वो बर्ड है जो ना तो कभी अपना घोंसला बनाती है और न ही अपने बच्चों को कभी पालती है। बस अंडे देने के समय एक अच्छा सा घोंसला ढूंढती है जिनमें नए नए अंडे पहले से मौजूद हो। उन अंडों में फटाक से ये अंडे देकर भाग जाती है। इनके द्वारा दिए गए अंडे बहुत ही जल्द, तकरीबन 10 से 12 दिन में ही फूट जाते हैं और बच्चे निकल जाते हैं। कोयल के ये बच्चे अपनी माँ से भी ज्यादा चंट होते हैं, क्योंकि ये उस घोंसले में पहले से मौजूद अंडों को गिरा देते हैं। यहाँ तक कि खुद में भी लड़ाइयाँ करते हैं एक दूसरे को गिराने के लिए, ताकि सारा खाना और घोंसला अकेले इनका हो सके।